जय हिंद मेरे किसान मित्रों। मैं पांचाराम चौधरी अपने YouTube चैनल ओशो गोट फार्म पर आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। किसान मित्रों, मैं आज आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेके आया हूं। देखिए, इस वीडियो के अंदर जो मैं मेरी बकरियां दिखा रहा हूं, लाल कलर की बकरियां हैं, राजस्थान की भरपूर मिल्क कैपेसिटी वाली बकरियां हैं। इनके साथ में ऐसा क्या करें कि इनके बच्चे जो है वो 1.5 गुनी रेट में या डबल रेट में बिकने शुरू हो जावे। तो उसी सिलसिले में अपन बात करेंगे इस वीडियो में। आगे चलकर आपको वो चीज़ भी दिखाएंगे कि क्या चेंजिंग करना पड़ेगा। वो कहते हैं ना कि बदलाव ज़रूरी है। तो मैं अपने फार्म पर एक बदलाव कर चुका हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरे किसान मित्र भी इस चीज़ का ना फ़ायदा उठावे। तो देखिए, ये बकरियां जो है ना भरपूर दूध वाली मानी जाती हैं। अभी ये पहले ब्यात की बकरियां हैं, एक एक बार बच्चे दिए हैं। और हालांकि अभी मैं दिन में वीडियो शूट किया हूँ तो बकरियों के दूध बच्चों ने पी रखा है, फिर भी भरपूर दूध इसमें रहता है। तो दोस्तों, मैंने इनके साथ में क्रॉस ब्रीडिंग करवाई है। क्रॉस ब्रीडिंग यानी कि एक ऐसा बकरा यूज़ किया है इनके साथ में कि उनके आने वाले जो बच्चे होते हैं उनको भरपूर भूख लगे। ऐसी नस्ल का बकरा जिनको ज़्यादा भूख लगती हो और पाचन तंत्र बहुत ज़्यादा हो, उस नस्ल के बकरे से जब ये बकरियां क्रॉस होती है तो इनके आने वाले बच्चों को ज़्यादा लगेगी भूख, और ज़्यादा भूख लगेगी तो इन बकरियों से मिलेगा उनको भरपूर दूध। ये देख रहे हो आप अपना अफ्रीकन बोर, गोर का नाम रख रखा है मैंने इस बकरे का। ये अफ्रीकन बोर बकरा है, फुल ब्लड लाइन का बकरा है। अभी इसकी उम्र कम ही है, ये 10 महीने का बच्चा हुआ है और बॉडी वेट है इसका 58 किलो, 58 kg है। अभी कांटा वेट कर लिया है, 58 किलो वज़न है 10 महीने में। और इसका मैं जो मेरे यहाँ 2 महीने से खड़ा है, 2-3 महीने हो गए लाए, तो देख रहा हूँ कि इनको ना कुछ भी खिलाते रहो, ये 24 घंटे कुछ न कुछ खाता ही रहता है। और खाने के बाद पाचन तंत्र इनका इतना तगड़ा है कि कैसा भी साबुत अनाज खिलाते हैं तो मेंगनी में ये साबुत दाना कभी नहीं निकालता। तो किसान मित्रों, इस टाइप के बकरे से अगर अपन ये बकरियां क्रॉस करवाते हैं तो इनके आने वाले बच्चों को जो है वो बाप के जनरेशन के हिसाब से भूख लगेगी ज़्यादा, और इन बकरियों का जब भरपूर दूध मिलेगा तो इनके बच्चे हैं वो वेट गेनिंग बहुत ही फास्ट करेंगे। जब वेट गेनिंग फास्ट करेंगे तो वज़न बढ़ेगा तो पैसा ज़्यादा मिलेगा। वैसे इस टाइप के बकरियों के बच्चे जो है वो हमारे इधर राजस्थान के अंदर 400 रुपये पर केजी बिकते हैं। ठीक है, 400 रुपये पर केजी बिकते हैं। और वेट गेनिंग इनका थोड़ा अफ्रीकन बोर की बजाय कम होता है। तो जिस रेट में अभी जो बच्चे बिक रहे हैं उसकी बजाय अफ्रीकन बोर के आने वाले क्रॉस ब्रीडिंग के बच्चे होंगे तो वेट गेनिंग भी फास्ट करेगा, प्लस पालने के लिए अगर ईद पर्पज़ से कोई ले जा रहे हैं तो उनको ये कन्फर्म मालूम रहेगा कि ये अफ्रीकन बोर के बच्चे हैं, तो ये जो है वो वेट गेनिंग फास्ट करेंगे। तो कुछ तो अपने को पर केजी रेट मिल जाएगी ज़्यादा, और कुछ वज़न भी ज़्यादा बढ़ेगा तो वज़न के मुताबिक भी रेट अपने को ज़्यादा मिलेगी। यानी कि मेरा कहने का उद्देश्य ये है कि अगर ऐसी बकरियों के साथ में अफ्रीकन बोर बकरा लगाया जाए और उनके आने वाले बच्चे जब अच्छी ग्रोथ करे, वेट गेनिंग फास्ट करे और अच्छी रेट में बिक जावे, तो बकरियों का तो वही फीड कॉस्ट आना है। ठीक है, लेकिन ब्रीडर चेंज करने से, सिर्फ मात्र एक ब्रीडर चेंज करने से अपने को जो है ना आने वाले बच्चों की रेट में 1.5 गुनी रेट या डबल रेट मिलने लग जावे। तो किसान मित्रों, मैं तो आपसे यही जो है वो वार्तालाप करना चाहता हूँ कि मैं ये काम शुरू किया हूँ। कुछ बकरियाँ मेरी अभी इस ब्रीडर से क्रॉस हुई है और कुछ बकरियाँ ग्याबन थी, उन्होंने बच्चे दिए, पहले से पीछे से ग्याबन आई, तो वो बकरियाँ अभी मेरी इसी ब्रीडर से मैं क्रॉस करवा रहा हूँ। और एक बार मैं 10 बकरी लेके बैठा हूँ, उनसे एक्सपीरियंस लूँगा भविष्य में इनके आने वाले बच्चे वेट गेनिंग क्या करेंगे और क्या रेट में बिक जाएंगे। ये सब चीज़ें देखने के बाद मैं तो लंबे कान की बजाय इस ब्रीड पे ज़्यादा ध्यान देने की सोच रहा हूँ।
तो आप लोगों से निवेदन है कि आप भी बताइए कि ये मेरा जो सिस्टम है वो कितना % कामयाब है, कुछ बेनिफिट मिलेगा या नहीं। धन्यवाद।